हेलो एवरीवन। तो लास्ट वीडियो में हमने देखा था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो आज हम देखेंगे सिंपल सी बात फैक्टर्स अफेक्टिंग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को फर्क करेंगे या जिन फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जिन पे डिपेंड करेगा। सिंपल सी बात है, ज्यादा लोड दिमाग पे नहीं लेना है, जितना कराया जा रहा है उससे पे ही आपको फोकस करना है। ठीक है, तो सिंपल सी बात है। देखिए, सबसे पहला आता है आपका, अगर फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रखी जाए, अगर फ्रीक्वेंसी को कांस्टेंट रखी जाए और इंटेंसिटी बढ़ाई जाए, लाइट की इंटेंसिटी को क्या की जाए बेटा, बढ़ाई जाए, तो सबसे पहले उसका इंक्रीज करेगा फोटो इलेक्ट्रिक करंट इंक्रीज कर जाएगा। फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। सर इंटेंसिटी क्या होता है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, आपने तो बताया नहीं था। अरे सिंपल सी बात है, ज्यादा लोड नहीं लेना दिमाग में, पहले ही कहा था। इंटेंसिटी मतलब एक सेकंड में कितने इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं, ये कौन बताएगा, इंटेंसिटी बताएगा। एक सेकंड में जितने इलेक्ट्रॉन्स निकल गए, इंटेंसिटी बताएगा। ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं तो मींस उसकी इंटेंसिटी ज्यादा है। एक सेकंड में कम इलेक्ट्रॉन्स निकल रहा है तो इंटेंसिटी कम है। सिमिलरली अगर भैया एक सेकंड में इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकल रहा है, सिंपल सी बात, अगर इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकल रहा है तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन सर्किट में पास करेगा। अगर ज्यादा इलेक्ट्रॉन सर्किट में पास करेगा तो सिंपल सी बात कि करंट बढ़ेगी। क्या बढ़ेगी, करंट बढ़ेगी। बिकॉज हमें पता है कि फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन इन द सर्किट इज नोन एज फोटो, दैट इज करंट, दैट इज करंट। तो सिंपल ये हुई कि अगर हमने इंटेंसिटी को बढ़ाएंगे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा। पहली चीज देख ली। अगर दूसरी चीज पे देखते हैं कि अगर आप क्या करो कि फ्रीक्वेंसी को बढ़ाओ और फ्रीक्वेंसी को कांस्टेंट मत रखो, फ्रीक्वेंसी इंक्रीजेस। अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा, अगर फ्रीक्वेंसी बढ़ गया तब क्या होगा, तो भैया फ्रीक्वेंसी क्या बताता है, फ्रीक्वेंसी बताती है लाइट की एनर्जी। लाइट की एनर्जी, किस एनर्जी के साथ लाइट आ रहा है। तो अगर आप फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दोगे तो सबसे पहले क्या बढ़ेगा कि काइनेटिक एनर्जी ऑफ इमिटेड इलेक्ट्रॉन, जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन है उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी बेटा, बढ़ जाएगी। उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, बढ़ जाने वाली है। ठीक, अगर उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाने वाली है तो मैं कह सकता हूं कि स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या हो जाएगा बेटा, बढ़ जाएगा। स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। सर ये कौन सी नई परिभाषा बता दी, स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या है, स्टॉपिंग पोटेंशियल। फिर मैंने कहा स्टॉपिंग पोटेंशियल नाम से कुछ नहीं, जिसको कुछ भी नहीं आ रहा सिंपल नाम पे चले जाओ, एकदम नाम पे। स्टॉपिंग मतलब जो रोक रहा है, पोटेंशियल क्षमता। भैया रोकने की क्षमता, रोकने की क्षमता, किसकी रोकने की क्षमता, भैया सिंपल सी बात, अगर इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा है, इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा है, उस इलेक्ट्रॉन को वापस खींच के वापस बैक इलेक्ट्रॉन मेटल सरफेस पे लाना, ये क्या हो जाएगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्या हो जाएगा, स्टॉपिंग पोटेंशियल। ठीक है, तो अगर इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो उससे इसकी स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ने की क्षमता बढ़ेगी। ठीक, दूसरी चीज आप देखो, तीसरी चीज अगर आपको देखना है कि अगर हम फ्रीक्वेंसी को भी चेंज कर दें और इंटेंसिटी को भी चेंज कर दें तब क्या फर्क पड़ेगा, कि फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर दो और इंटेंसिटी भी इंक्रीज कर दो, इंटेंसिटी भी इंक्रीज कर दो। भैया फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा। तो इससे क्या होगा, दोनों चीज होगी। पहला, काइनेटिक एनर्जी भी इंक्रीज होगी और करंट भी इंक्रीज हो जाएगा, करंट भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। सही है, सिंपल सी बात। अच्छा, आप इसमें ये भी दे सकते हो कि सैचुरेशन करंट नाम का एक टर्म होता है जो आप लोग अभी पढ़ोगे, या मैं ही बताऊंगा आप सबको सैचुरेशन करंट क्या होता है। फिलहाल के इतना समझना है कि अगर हमने फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रखी, इंटेंसिटी को बढ़ाया तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ गया, फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज किया तो हमने देखा काइनेटिक एनर्जी ऑफ इमिटेड इलेक्ट्रॉन बढ़ गए। अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ गया इमिटेड इलेक्ट्रॉन का तो उसकी स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ गई। जाहिर सी बात है, अगर ज्यादा एनर्जी होगी आपके पास तो आपको रोकने के लिए भी ज्यादा ताकत लगानी पड़ेगी, देयरफॉर स्टॉपिंग पोटेंशियल हमारा बढ़ गया। अगर हम फ्रीक्वेंसी बढ़ा दिए और इंटेंसिटी बढ़ा दिए तो काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ गई और हमारी करंट भी बढ़ गई। ठीक है, दोनों चीज पे यार। तो ये तो हमारा था फैक्टर्स अफेक्टिंग फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। अब सिंपल सी बात, दूसरी चीज पे आते हैं। अब फोटो इलेक्ट्रिक करंट, सिंपल सी बात देखो, अगर मुझे वो फैक्टर्स देखना है, देखा सिंपल बात करना है फोटो इलेक्ट्रिक करंट को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स, तो हम कहेंगे अगर फैक्टर्स अफेक्टिंग फोटो
इलेक्ट्रिक करंट। ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो भैया जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट को इफेक्ट कर रहे हैं? ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट को इफेक्ट कर रहे हैं? या तो सिंपल सी बात, फिर भैया पहला फैक्टर आपका हो सकता है कि नेचर ऑफ मटेरियल। क्या होगा आपका? नेचर ऑफ मटेरियल। नेचर ऑफ मटेरियल का मतलब कि भैया आप कौन सा मटेरियल यूज कर रहे हो? आप कॉपर यूज कर रहे हो, आप ब्रॉन्ज यूज कर रहे हो, कि आप कौन सा मटेरियल यूज कर रहे हो? ठीक है, अगर आप डिफरेंट मटेरियल यूज कर रहे हो तो उनका डिफरेंट वर्क फंक्शन होगा। कॉपर का वर्क फंक्शन डिफरेंट होगा, ब्रॉन्ज का वर्क फंक्शन डिफरेंट होगा, ठीक है, सिल्वर का वर्क फंक्शन डिफरेंट होगा, एल्युमिनियम का वर्क फंक्शन डिफरेंट होगा। डिफरेंट मेटल के वर्क फंक्शन डिफरेंट होने की वजह से आपका ये फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी डिफरेंट हो जाएगा। सही है, तो सबसे पहले अब डिपेंड करेगा नेचर ऑफ मटेरियल पे। क्लियर? दूसरी चीज आप पे डिपेंड करेगा कि भैया थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी नाम की भी एक टर्म होती है। क्या होती है? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। ठीक, कि भैया थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, हालांकि ये इसी का समरूप है। देखा जाए तो अगर मटेरियल बदलेगा, अगर मेरा नेचर ऑफ मटेरियल बदल रहा है तो मेरा वर्क फंक्शन बदल रहा है, और वर्क फंक्शन की सिंपल सी वैल्यू होती है W = h न्यू नॉट। क्या होती है? h न्यू नॉट। तो ये दो फैक्टर्स लगेंगे कि हमारे फोटो इलेक्ट्रिक करंट को चेंज करने के लिए, एक नेचर ऑफ मटेरियल, दूसरा आपकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। और देखा जाए तो दोनों एक ही चीज है, देखा जाए तो दोनों एक ही चीज है, ज्यादा में उससे फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर? तो दीज आर द फैक्टर। तीसरी चीज भी, एक तीसरा फैक्टर भी आता है, और वो तीसरा फैक्टर मैं यही लिख देता हूं, दैट इज पोटेंशियल डिफरेंस। दैट इज पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द प्लेट्स। ठीक है, दो प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, इस पे भी डिपेंड करेगा। ठीक है, आप पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ा दो, आप पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ा दो, आपको ज्यादा करंट फ्लो मिलेगी। आप पोटेंशियल डिफरेंस घटा दो, आपको करंट कम मिलेगी। क्लियर? तीन चीज हो गई, नेचर मटेरियल, पोटेंशियल डिफरेंस और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। दीज आर द फैक्टर्स व्हिच इज अफेक्टिंग द फोटो इलेक्ट्रिक करंट। ठीक, ये तो सिंपल सी बात हो गई। अब नॉर्मल सी एक चीज और देखनी है, और वो क्या है कि भैया ये सब तो हमने देख लिया कि फोटो इलेक्ट्रिक करंट फैक्टर्स अफेक्टिंग देख ली, फोटो इलेक्ट्रिक करंट के फैक्टर्स देख लिए। अब एक चीज और हमको जो देखनी है कि आइंस्टीन ने क्या इक्वेशन दी थी फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के संबंध में। आइंस्टीन ने क्या इक्वेशन दी थी फोटो इलेक्ट्रिक करंट के संबंध में? तो देखो, आप बड़े कोर्स को मिनिमम में कर रहे हो तो आपको केवल इंपॉर्टेंट चीजें ही बताई जा रही हैं, ताकि आप इस चीज को समझ पाओ कि जब बड़ी चीज करनी होती है ना और कम समय होता है तो आप केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर फोकस करते हो। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट पर इसलिए फोकस करते हो क्योंकि आपको पता है कि भैया इन चीजों पे कर लो ताकि आपका बेस्ट से बेस्ट आउटपुट आ जाए। ठीक है, एट द एंड आउटपुट मैटर करता है। ठीक है, तो इसीलिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम कहेंगे आइंस्टीन ने क्या कहा था, व्हाट इज द आइंस्टीन इक्वेशन ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। तो आइंस्टीन ने क्या किया, उन्होंने कहा कि भैया एक बाहर से एनर्जी आ रही है, इसको उन्होंने कहा कि इंसिडेंट एनर्जी है। ये क्या है? इंसिडेंट एनर्जी। ये क्या है? इंसिडेंट एनर्जी। उन्होंने कहा कि ये एनर्जी का कुछ हिस्सा ये खा गए होंगे, मेटल भाई साहब, मेटल ने भैया खा गए होंगे, जिसको उन्होंने कहा ये वर्क फंक्शन है। फिर उन्होंने कहा कि भैया जो बची हुई एनर्जी थी वो कहाँ चली गई? काइनेटिक एनर्जी में। बची हुई एनर्जी थी कहाँ चली गई? काइनेटिक एनर्जी में। काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला भी तो आप सब जानते हो, दैट इज हाफ mv²। है कि नहीं? है कि नहीं? सिंपल सी बात देखो, उन्होंने कहा आइंस्टीन की इक्वेशन क्या है? आइंस्टीन की इक्वेशन कुछ नहीं थी, उन्होंने कहा कि भैया ये है इंसिडेंट एनर्जी, ये बची हुई है वर्क फंक्शन, बची हुई एनर्जी कहाँ चली गई? उसकी काइनेटिक एनर्जी में। अब यहाँ पर एक रिलेशन आता है काइनेटिक एनर्जी और स्टॉपिंग पोटेंशियल का, एक रिलेशन भी आता है, और वो रिलेशन क्या होता है? सिंपल सी बात है रिलेशन का। अगर आपने कहा कि भैया मैंने कहा था स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, तो याद हो स्टॉपिंग पोटेंशियल वो पोटेंशियल होती है जो आपकी इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी रोक दे, इलेक्ट्रॉन को रोक दे। तो भैया हम कहेंगे EV = हाफ mv² या काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम। ठीक है, E मतलब चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, E मतलब क्या हो गया? चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन। V मतलब क्या हो गया आपका? स्टॉपिंग पोटेंशियल। V मतलब क्या हो गया आपका? स्टॉपिंग पोटेंशियल। देखो सब चीज एकदम बनी बनाई है, उसमें ज्यादा बुद्धि नहीं लगानी होती है। ठीक है, M मतलब मास, V मतलब आपकी वेलोसिटी। V मतलब क्या हो गई? वेलोसिटी। तो ये आपका रिलेशन हो गया कि स्टॉपिंग पोटेंशियल का काइनेटिक एनर्जी के साथ रिलेशन भी हो गया,
ये आपका क्या हो गया, रिलेशन हो गया, ज्यादा बुद्धि नहीं दौड़ानी है, हुई कि नहीं। तो दिस इज ईवी इज इक्वल टू हाफ एम स्क्वायर इज इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी, दिस इज द रिलेशन, ये संबंध आ गया। और मैक्सिमम ना इसी चैप्टर में इसी इक्वेशन का इस्तेमाल होके सारे न्यूमेरिकल बनते हैं, सारे मैक्स टू मैक्स सारे न्यूमेरिकल बनते हैं, अनटिल अनलेस हम डी ब्रोगली वेवलेंथ ना पढ़ लें। ठीक है, तो अगला टॉपिक हम डी ब्रोगली वेवलेंथ पे ही जाने वाले हैं। तो समराइज करेंगे डी ब्रोगली वेवलेंथ को और बहुत मिनिमम में समझने की कोशिश करेंगे डी ब्रोगली एक्चुअली ने कहा क्या था, और सिंपल से सिंपल भाषण देखेंगे। ठीक है, ज्यादा बुद्धि नहीं लगाना है इसमें। देखिए अगर आप देख रहे हो डी ब्रोगली वेवलेंथ के बारे में सुना है कभी जीवन में, डी ब्रोगली के बारे में आपने सुना है, तो महान आदमी, तो सिंपल सी बात इन्होंने कही, अगर आप एक पैशन प्रो चला रहे हो, ऐसे समझना, अगर आप एक पैशन प्रो चला रहे हो और उस पैशन प्रो को 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बढ़ा दीजिए, ठीक, तो आपकी गाड़ी लहरा जाएगी। आपकी गाड़ी क्या होगी, लहरा जाएगी। लहरता कौन है, वेव्स के फॉर्म में आ जाएगी। तो डी ब्रोगली ने सिंपल एक बात कही थी कि अगर कोई भी मैटर एक हाई स्पीड में चले, अगर कोई भी मैटर एक हाई स्पीड में चले तो उसके अंदर वेव लाइक प्रॉपर्टी आ जाएगी, उसके अंदर क्या आ जाएगी, वेव लाइक प्रॉपर्टी। और उसी वेव लाइक प्रॉपर्टी को कहा, उन्होंने कहा कि उसके अंदर आ जाएगा वेवलेंथ, उसके अंदर क्या आ जाएगी, वेवलेंथ, जिसको उन्होंने कहा लैम्डा। फिर दोबारा कह रहा हूं, अगर किसी भी मैटर को किसी वेलोसिटी, हाई वेलोसिटी के साथ मूव करा दिया जाए तो उसके अंदर आ जाएगी वेव लाइक प्रॉपर्टी। क्या आ जाएगी, वेव लाइक प्रॉपर्टी मींस वेवलेंथ, उसके अंदर क्या जनरेट हो जाएगी, वेवलेंथ। और उसी वेवलेंथ को मास से इन्होंने रिलेशन दी थी, उसी वेवलेंथ का मास के साथ उन्होंने रिलेशन दिया था, और दैट रिलेशन इज समथिंग लाइक दैट कि लैम्डा दैट इज द वेवलेंथ, दैट इज द wavelength, h is the Planck constant and p is the momentum, so उन्होंने एक सिंपल सा रिलेशन दिया था वेवलेंथ और मोमेंटम के बीच। सबसे पहला इन्होंने कहा था दिस इज द वेवलेंथ एसोसिएटेड विद द मोशन। कोई बॉडी अगर हाई वेलोसिटी v के साथ जा रही है तो उसके साथ जो वेवलेंथ जनरेट होगा वो कुछ ये वेवलेंथ होगा। h इज द प्लैंक्स कांस्टेंट, h क्या है आपका प्लैंक्स कांस्टेंट, और p आपका क्या होगा, सिंपल सी बात मोमेंटम। और मोमेंटम का सिंपल सा फॉर्मूला होता है दैट इज मास इनटू वेलोसिटी, मोमेंटम का सिंपल फॉर्मूला होगा दैट इज मास इनटू वेलोसिटी। दिस इज द प्लैंक्स कांस्टेंट, दिस इज क्या है, प्लैंक कांस्टेंट। अगर हम प्लैंक कांस्टेंट की एक वैल्यू ले लें, नियर बाय वैल्यू ले लें 6.6 इंटू 10 की पावर माइनस 34 लेंगे। अगर मैं प्लैंक्स कांस्टेंट की नियर वैल्यू ले लें, न्यूमेरिकल वैल्यू ले लें, तो 6.6 इंटू 10 की पावर माइनस 34 हो जाएगी आपकी बेटा न्यूमेरिकल नियरेस्ट वैल्यू। ठीक है, ठीक। तो दिस इज सिंपल अबाउट द डी ब्रोगली, दिस इज नॉट सिंपल अबाउट द डी ब्रोगली। इन्होंने डी ब्रोगली सिंपल से कहा था कि अगर कोई भी मैटर हाई स्पीड से मूव करेगा तो वेव लाइक बिहेव करेगा, तो उसके पास आ जाएगी वेवलेंथ, और वो सिंपल सी वेवलेंथ कुछ नहीं होगी, दैट इज वेवलेंथ इज लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन p, p इज द मोमेंटम दैट इज मास इनटू वेलोसिटी। और h की हम नियरेस्ट वैल्यू लॉजिकल या न्यूमेरिकल वैल्यू की बात करें दैट इज 6.6 इंटू 10 की पावर माइनस 34। ठीक है, दिस इज अबाउट द h। अब ये तो एंटायर चैप्टर का जो बेसिक क्रक्स पॉइंट है, जो जिससे आप सारी चीजों पे हिट कर सकते हो, वो तो कंप्लीट हुआ, दैट इज द कंप्लीट पोर्शन। अब हमारा बचता है न्यूमेरिकल, जो कि हम ऑफ कोर्स अगले सेशन में ही स्टार्ट करेंगे। लेकिन अभी तक हमने जो भी देखा, हमने फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट देखा, हमने फैक्टर्स अफेक्टिंग फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट देखा, हमने फैक्टर्स अफेक्टिंग फोटोइलेक्ट्रिक करंट देखा, हमने डी ब्रोगली वेवलेंथ देखी, हमने आइंस्टीन इक्वेशन ऑफ फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट देखा। जिन्होंने नहीं देखा पिछले वीडियो में जरूर जाएं और उसको जरूर देखें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान दीजिए और इस तरह से मन लगा के पढ़ लो, क्योंकि रिजल्ट कभी भी आ सकता है। आपकी इसी मेहनत से ही आपका रिजल्ट डिसाइड होगा। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।